हैं, कलाकार आए हैं, गायक हैं और अलग अलग प्रोग्राम आज स्वतंत्रता दिवस के मौके पर कर रहे हैं। मैं उनको भी बहुत बहुत बधाई देता हूं कि आप लोग इतने अच्छे कार्यक्रम यहाँ कस्बे में कर रहे हैं। और भाई बांके पवार जी को फिर से एक बार बहुत बहुत बधाई, उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई।